हाय फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि आपने इंस्टाग्राम में कोई वीडियो अपलोड करी, मतलब रील्स अपलोड की और उसमें साउंड नहीं आ रहा है, या फिर आप दूसरे की रील्स देखते हैं तो उसमें भी साउंड नहीं आ रहा है। तो इस प्रकार की प्रॉब्लम हमको देखने को मिलती है। और जहाँ तक आपने ये भी देखा होगा कि आप फ़ोटो भी अपलोड करते हैं तो उसमें आप बैकग्राउंड म्यूज़िक तो लगाते ही हैं, तो अगर आप लगाते हैं तो वो भी शो नहीं होता है, मतलब सुनाई नहीं देता है। तो ये प्रॉब्लम को आप किस प्रकार से सॉर्ट आउट कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में यही चीज़ बताऊंगा। तो चलिए चलते हैं, पूरी वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। दरअसल क्या होता है गाइस कि इंस्टाग्राम लेटेस्ट वर्जन डेली अपडेट होता रहता है और इसमें कुछ ना कुछ बग आ जाता है। इस कारण से ये प्रॉब्लम को फेस करना होता है। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे चले जाना है और ये आ गया, मैं अपने प्ले स्टोर पे आ गया हूँ। अब इसे मैं अपडेट कर लूँगा क्योंकि अक्सर ये लेटेस्ट वर्ज़न में जो नई नई चीज़ें होती हैं ये अक्सर अपडेट करता रहता है, जिसके कारण से कुछ ना कुछ बग्स आ जाते हैं अगर आप इसे अपडेट नहीं करते हैं। जैसे कि स्क्रीन पे आप देख सकते हैं मेरा ऑलरेडी ये अपडेटेड है, तो इस कारण से ओपन का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। अगर आपका नहीं होगा तो ऑब्वियसली यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन होगा, तो आप प्लीज़ अपडेट कर लीजिएगा, जिसके कारण से कुछ लोगों का इससे करने से ही प्रॉब्लम को जो सॉर्ट आउट हो जाएगा, मतलब साउंड की प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी, जैसे देख सकते हैं। तो इसे सिंपल मैं इसको तो रहने देते हैं, यहाँ से कुछ लोगों का सॉर्ट आउट हो जाएगा। अगर इससे भी किसी का सॉर्ट आउट नहीं होता है तो सिंपली आपको इंस्टाग्राम पे जाना है। ये रहा मेरा इंस्टाग्राम और इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे ये इस प्रकार का यहाँ पे शो होगा। अब यहाँ पे आपको सिंपली सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाना है। तो नीचे से आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे है, तो मैं अपनी प्रोफाइल खोल लेता हूँ और ऊपर आपको 3 डॉट्स शो हो रहे होंगे वहाँ पे राइट कॉर्नर पे, तो उसको आपको क्लिक करना है। ये मेरी प्रोफाइल है हालांकि। अब यहाँ पे सेटिंग एंड एक्टिविटीज़ वाले ऑप्शन यहाँ पे खुल गई है। अब यहाँ पे नीचे आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे एक रिपोर्ट दर्ज करानी होगी, जिसके कारण से आपकी ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो ही जाएगी, 100% सॉर्ट हो जाएगी, क्योंकि मैंने खुद यूज किया है। यहाँ पे हेल्प वाले ऑप्शन जो है यहाँ पे क्लिक कर देंगे। अब आप यहाँ पे कुछ इस प्रकार के इंटरफेस पे पहुँच जाएंगे। तो फर्स्ट नंबर ऑप्शन को ही आपको चूज़ करना है, रिपोर्ट ए प्रॉब्लम। तो आप अपनी प्रॉब्लम का रिपोर्ट करना चाहते हैं। अब अगर आप फर्स्ट टाइम अगर से यूज कर रहे होंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नज़र आएगा, जिसमें नीचे आप देख सकते हैं लिखा होगा से के फ़ोन टू रिपोर्ट ए प्रॉब्लम। तो ये आपका ऑन होगा, इसे आपको ऑफ़ कर लेना है, तभी आप रिपोर्ट कर सकते हैं। आपका ऑप्शन रिपोर्ट वाला इनेबल होगा। तो जैसे देख सकते हैं यहाँ पे इनेबल हो गया और कुछ गाइडेंस है जिसे आप इंक्लूडेड एंड कंटिन्यू कर दीजिए डायरेक्टली, तो आपको कुछ यहाँ पे देखने की ज़रूरत नहीं है। वैसे यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद आपको मैं यहाँ पे कुछ लिख के दूंगा, तो इसे मैं कॉपी और पेस्ट कर देता हूँ क्योंकि टाइम वेस्ट ना हो आपका। और इसको थोड़ा सा वीडियो को मैं कट कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, पेस्ट कर देता हूँ तो सही रहेगा। रिस्पेक्टेड इंस्टाग्राम टीम, आई कैन नॉट हेयर एनी रील्स इन माई इंस्टाग्राम अकाउंट, प्लीज़ फिक्स द प्रॉब्लम। और यहाँ पे आपको अकाउंट आईडी दे देनी है अपनी, जो भी इंस्टाग्राम की आईडी है। इसके बाद जहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है उसकी एक फ़ोटो भी अपलोड करनी होगी। तो आप नीचे देख सकते हैं अपलोड है और स्क्रीनशॉट है। तो अगर आपके पास फ़ोटो अवेलेबल है तो आप उसे अपलोड कर दीजिए, अगर आप पहले ले लिए हैं उसे, ठीक है। अगर नहीं है तो स्क्रीनशॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आप ऑटोमेटिकली स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मतलब यहाँ पे देख सकते हैं नीचे कैमरा बना है, वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। अब इसे मैं बैक करके जहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है मैं आपको एग्जांपल के रूप में दिखाता हूँ। जैसे कि और भी बैक कर देता हूँ, मेरे को यहाँ पे भी फ़ोटो नहीं लेनी है ना, तो उसको यहाँ पे मैं हटा देता हूँ, बैक कर देता हूँ, सॉरी। तो सही रहेगा बैक करके, जैसे ये बैक धीरे धीरे 1 बाई 1 बैक होता है। तो जैसे कि यहाँ पे मेरे प्रॉब्लम आ रही है लाइक्स पे, तो मैं इसको सर्कल बना देता हूँ। ये इसी का फीचर है, इसमें मैंने कुछ इंटर नहीं किया और टैग ये सर्कल इसी में आ गया। और जैसे कैमरे वाले ऑप्शन पे मैंने क्लिक कर दिया तो ये हो चुका है, और इसे आप सेंड कर दीजिए तो आपका जो है प्रॉब्लम वो 100% सॉर्ट आउट हो जाएगा, क्योंकि मैंने इसे खुद फेस किया था और मेरा ये सॉर्ट आउट हो चुका था गाइस। और देखिए गाइस, इस पे थोड़ा सा टाइम भी लग सकता है, 1 से 2 दिन भी टाइम लग सकता है। और इसकी जानकारी कहाँ पे मिलेगी, चलिए मैं आपको बैक ले चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि आप किस प्रकार से आप अपनी जहाँ पे रिपोर्ट किए हैं उसकी जानकारी कहाँ पे मिलेगी। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आ गया था बैक, तो इसे फिर से बैक कर लेता हूँ।
अब यहाँ पे मैं हेल्प वाले ऑप्शन पे फिर से चला जाता हूँ। अब आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिल जाएगा रिपोर्ट रिक्वेस्टेड, जितनी भी आपने रिपोर्ट की थी वो रिक्वेस्टेड हुई, यहाँ पे क्या प्रोसेस हो रही, सब चीज़ें मिल जाएगी। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ और ऊपर वाले जो रिपोर्ट मैंने की है वो यहाँ पे हिस्ट्री नज़र आ जाएगी। हालांकि अभी मैंने रिपोर्ट नहीं की है, इस कारण से यहाँ पे शो नहीं की है। अगर आपने रिपोर्ट की होगी और उसकी कार्रवाई हुई होगी तो यहाँ पे शो होगा। जैसे कि स्क्रीन पे देख सकते हैं यू हैव कैन नॉट रिपोर्ट एनीथिंग, यहाँ पे लिख के आ रहा है। तो इस प्रकार से आप इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। आई होप यू